हेलो फ्रेंड्स एंड व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको बताऊंगी गोंद की रेसिपी, और इसको दूसरे वर्ड्स में पंजीरी भी कहा जाता है। ये है इसके इंग्रेडिएंट्स। गोंद मैंने यहाँ पे लिया है 1 किलो, और इसके मैंने आप देख सकते हैं किस तरीके से ये पीसेस कर लिए हैं। अगर थोड़ा मोटा हो तो इसको दरदरा सा कूट लें। चीनी शुगर मैंने यहाँ पे ली है 5 बाउल। रवा किलो। 1 किलो बादामों को लेके मैंने इनको बारीक चॉप कर लिया, आप देख सकते हैं ये। तो मैंने गंदम का आटा लिया है 1 किलो। यहाँ पर भी मैंने 1 किलो पिस्तों को लेके चॉप कर लिया है। तिल का खोपरा मैंने यहाँ पे आधा किलो लिया है, और आप देख सकते हैं इसको भी मैंने बारीक करा हुआ है। अगर आपके पास मशीन अवेलेबल नहीं है तो आप इसको इमामदस्ते में भी कूट सकते हैं। और फिर मैंने यहाँ पे 2 किलो असली घी लिया है, आप देख सकते हैं बिल्कुल। सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई के अंदर 2 किलो घी में से थोड़ा सा घी डाल दिया है, और इसको आप अच्छे से गर्म कर लें। फिर आप इसके अंदर जो आटा है वो ऐड कर दें, और थोड़ा सा आटा रहने दें बाद में ऐड करने के लिए, ताकि अच्छे से इसकी भुनाई हो जाए। फिर आप इसको अच्छे से मिक्स कर लें और इसको भूनें। आटा 1 किलो में से रह गया है, जो आपने बचाया था वो इसके अंदर ऐड कर दें, और इसको भी अच्छे से इसके अंदर मिला लें। बताया था 2 किलो घी में से मैंने शुरू में थोड़ा सा डाला था, तो आप इसकी भुनाई के लिए थोड़ा सा घी साथ में ऐड करते हैं। इसको भी आप अच्छे से मिक्स कर लें और इसको भूनें। फिर मैंने यहाँ पे थोड़ा सा और घी ऐड कर लिया, आप देख सकते हैं। अब इसकी यहाँ पे भुनाई हो चुकी है, और इसके अंदर से भुनाई की खुशबू आने लगी है। तो अब मैं इसके अंदर आगे अब आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे इसके अंदर गोंद को ऐड करने जा रही हूँ। और यहाँ पे आप ये देखें मैंने गोंद को ऐड कर दिया है, और आप इसके अंदर चमचे को जल्दी से चलाएंगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे मेरा गोंद फूलना शुरू हो गया है, और आप इसको अच्छे से मिक्स करते रहिए और इसकी अच्छे से भुनाई करते रहिए।
इसको जल्दी जल्दी अच्छे से मिक्स करते रहिए। मैंने यहाँ पे ज़्यादा क्वांटिटी में लिया है तो मैं यहाँ पे इसको जल्दी जल्दी हिला रही हूँ ताकि ये नीचे से चिपक ना जाए, लग ना जाए। और इसकी जल्दी जल्दी आप भुनाई करते रहिए। फिर मैं इसके अंदर आप देख सकते हैं यहाँ पे नारियल का खोपरा ऐड कर दिया मैंने यहाँ पे। इसको भी इसके अंदर अच्छे से मिक्स कर लें और इसकी भुनाई कर लें। अच्छे से हिलाते रहिए और जल्दी जल्दी हिलाएं। ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए, ताकि ये जले नहीं और ना ही नीचे से चिपके। आप इसको तेज़ी से हिलाते रहिए बस। 5 से 6 मिनट के बाद आप देख सकते हैं मेरी यहाँ पे भुनाई हो चुकी है। देख सकते हैं मैं यहाँ पे बादाम पिस्तों का पाउडर ऐड कर रही हूँ और आप इसको भी अच्छे से इसके अंदर मिक्स कर दें। और यहाँ पे मैंने बादाम भी ऐड कर दिए। जब आपके बादाम पिस्ते अच्छे से मिक्स हो जाएं तो आप फ्लेम को बंद कर दें। फिर आप इसके अंदर अच्छे से मिक्स होने के बाद और चूल्हा बंद करने के बाद इसके अंदर ऊपर से चीनी ऐड कर दें और फिर इसको भी अच्छे से और जल्दी से मिक्स कर दें।
जब आपकी यहाँ पे शुगर चीनी मिक्स हो जाएगी तो समझे आपका गोल तैयार। और इन अदर वर्ड्स आपकी पंजीरी भी तैयार। और मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी और आप भी इसको अपने घर में ट्राई कीजिए और बनाइए और अपने घर वालों को भी खिलाइए और ख़ुद भी खाइए। आप देख सकते हैं कितने मज़े का ये बना हैगा और मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आएगी और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बहुत सारे थम्स अप भी दीजिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है। और अपने घर में ट्राई करके मुझे बताइए कमेंट करके कि आपने जो बनाया घर में वो कैसा आपका ट्राई रहा। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर मेरे चैनल पे कोई नया है तो बेल आइकन को दबाना ना भूलें। थैंक यू।